सबसे पहले जो कैलेंडर है उसके अंदर क्या मतलब थोड़ा सा बताइए कि टाइगर का लुक दिया गया है और क्या इट्स नॉट टाइगर इट्स टार्ज़न बेसिकली इट्स अ न्यू मॉडर्न एरा टार्ज़न व्हिच इज ही इज अ सिंबल ऑफ द फॉरेस्ट प्रिजर्वेशन व्हिच इज द नीड ऑफ द आवर इफ यू लुक एट इट Amazon is on fire. Australia is on fire. So we really need to preserve these forests because aapka ecosystem pura bigad raha. So this is Tarzan is a symbol of that. So how was your experience? Experience was superb. Earlier I was very I was confused, like I was not sure in fact. Should I do it or not? Because I was not sure ki Tarzan kaise dikhayenge, kaise portray karenge. So typical look aapki Tarzan ki kya hoti hai? He's in the undies and all. और वो कैसे पोजेज होंगे उसके वो अपना चेस्ट बीट कर रहा होगा नहीं कर रहा होगा तो आई वॉज रियली कन्फ्यूज बट वेन अमित एक्सप्लेन मी द कॉन्सेप्ट आई वॉज रियली इम्प्रेस्ड एंड द आउटफिट बाय विक्टर आई रियली गॉट इम्प्रेस्ड बाय द स्टाइलिंग ऑल्सो तो आई रियली लव द कॉन्सेप्ट सो लुक प्रिपेयर करने के लिए कितना टाइम लगा और थोड़ा सा बताइए कि कैसा लुक प्रिपेयर करने के लिए सी द थिंग इज कि उनके माइंड में पहले से ही एक लुक थी एंड उन्होंने सोचा था दे टोल्ड मी दे वॉन्टेड अ कैरेक्टर हु इज़ वेरी स्ट्रांग and who can he owns the city basically it should look like to basically unhone preparation zyada kari hai maine itni preparation nahi kari I just came and I shot it and you know also 2020 has been started what's new what's exciting coming up from your side there are three projects and you will be hearing very very soon out of from me to teen projects hain to bahut jaldi aapko pata chalega okay besides that how much are you following big boss because you know it's See on and off I keep watching because my friend is there Rashmi Desai and I totally support her क्योंकि उसे Big Boss House में physically, emotionally, mentally, उसके professionally, उसके personal उसे personally उसको target किया जा रहा है I don't know why ऐसा क्यों कर रहा है उसकी एक एक चीज़ को खोल के रख दिया मतलब बिना बात के तो I really respect her and because उसने throughout उसने अपनी dignity maintain करी है and I know her as a person to whatever she is doing the right things just keep doing it I'm supporting Rashmi Desai I feel she is a true winner but do you think that the show is somewhere or the other being biased toward the Siddharth Shukla side because mujhe to ghar ka jamai lagta hai wo thank you Shilpa ji thank you over there The launch ho raha hai Amit Khanna ka and which is very good concept, very different and jo haal hi mein like I am playing Alice in polluted area and hum sabne dekha hai ki plastic ke wajah se animals kitne suffer kar rahe hain and we all are also suffering so many problems so I'm very happy that I'm part of something which is gonna bring change and because social media nowadays play a very big role it's a very nice platform to convey message so I hope like this will convey message to everyone so how was your photo shoot experience with Amit It was really good because entire team from makeup artist to stylist they had designed my character in such a way that I was really looking forward for it and photo shoot with Amit was really nice Amit made me very comfortable and we were discussing about character since like almost 2 weeks and how what kind of look we want to give it and it came out really well so I'm looking forward to see pictures I've not seen pictures yet Your upcoming project in 2020 you would like to say? Yeah, my Hindi film is gonna release by end of June. It's called Kya Masti Kya Dhoom and I've recently finished one South film and two Punjabi music album. So I think so everything is gonna release by mid of 2020. Thank you so much. Thank you.
सबसे पहले कैलेंडर के बारे में बताइए. विदाउट द शेड्स इट्स ओके. सबसे पहले कैलेंडर के बारे में बताइए, कौन सा किरदार प्ले कर रहे हो और ओके. सो आई एम प्लेइंग द कैरेक्टर ऑफ टिंकर बेल, विच इज़ वन ऑफ माई फेवरेट कार्टून कैरेक्टर सो फार, एंड आई पर्सनली लव दैट कैरेक्टर. सो आई हैड एन ऑप्शन बिकॉज अमित इज़ माई फ्रेंड. सो अमित ने मुझे बोला तुम्हें कौन सा कैरेक्टर प्ले करना है. सो ही हैड गिवन मी अ लॉट ऑफ ऑप्शन, सिंड्रेला एंड स्टफ. सो आई थिंक आई हैव नेवर डन समथिंग लाइक टिंकर बेल, तो मुझे लगा कि आई वॉन्ट टू पिकअप टिंकर बेल का कैरेक्टर. सो द कॉन्सेप्ट इज़ वंस अपॉन अ नाउ, विच इज़ लाइक सारे जो डिज्नी के कैरेक्टर्स है उसके ऊपर ये कैलेंडर बना है. सो विच इज़ वेरी इंटरेस्टिंग. फलक इज़ नॉट अवेयर, सो आई एम जस्ट फीडिंग हर इन. सो हर ओनली आई नो. सो इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग बिकॉज एक्चुअली सो फार किसी ने ये वाला कॉन्सेप्ट के ऊपर कैलेंडर शूट नहीं किया है. एंड द बेस्ट पार्ट इज़ यू गेट टू प्ले विद दोज कैरेक्टर्स ऑल्सो. लाइक यू नो, मुझे शायद कभी जीवन में ये मौका नहीं मिलेगा कि आई कैन बी अ टिंकर बेल एंड पोज एज अ टिंकर बेल. लाइक पर्सनल फोटोशूट में भी मैं नहीं करूँगी. यू नो, लाइक देर इज़ लाइक मर्मेड, देर इज़ लाइक सिंड्रेला. हम कभी ऐसे नहीं कर सकते रियल लाइफ में, लाइक फोटोशूट में भी नहीं करेंगे. सो आई थिंक दिस इज़ रियली इंटरेस्टिंग. Me with Amit, it's always fun, yaar. It's always fun, it's always interesting. So I had a lot of fun and we wrapped up in like 4 to 5 hours time, which is like pretty quick. And everybody has done a fab job, you know, be it the clothes, be it the hair and the makeup. Like overall, the teamwork has been fantabulous. Okay, dono se janna chahenge, what does fashion means to you? Comfort. मैं भी यही बोलने वाली थी. फॉर मी ऑनेस्टली फैशन इज़ समथिंग विच मेक्स मी रियली कम्फर्टेबल. आई डोंट गो बाई द ट्रेंड्स एंड स्टफ, टू बी वेरी ऑनेस्ट. अगर मुझे कुछ चीज़ें कम्फर्टेबल लगती है और मुझे लगता है कि मुझे आज ये चीज़ पहनना है, सो आई जस्ट गो बाय माई इंस्टिंक्ट्स, बाय वॉट आई फील एज पर माई मूड. एंड सेकेंडली आई ऑल्सो फील कि अगर आपको कभी लगता है कि यू नो यू कांट पुल इट ऑफ और यू नो ये कैसा लगेगा, अगर आप स्केप्टिकल है, जस्ट पुल इट ऑफ विद कॉन्फिडेंस. इवन इन अ जीन्स एंड अ टी शर्ट विद अ पेयर ऑफ स्नीकर्स, यू गोना लुक fab as long as you just pull it off with a lot of confidence. Same pinch. Okay, 2020 has just started and you know, what's new, what's interesting coming up from your side, you both, like your both. Well, that's a secret, I won't tell you right now. That's a secret, I'm never gonna tell. Okay, for me, I am in talks with web series, so let's see, I hope things materializes. So that is the only reason why I am trying to break through that Bahu image of mine and stepping into something different, because people has not seen me in a bold avatar, in something very different and unique. So let's see, let's hope for the best, and I think 2020 is gonna be a great year for me, for everyone. Also, Tina, you know, we know you have always been away when you have been asked about Big Boss, you know, you don't like to answer about it. Oh, she's an ardent fan of Big Boss. Shut up. But still, if you know, it's on its end, and if we ask you that right now, who are you? See, I think it becomes very controversial for me to comment on Big Boss. In spite of being an ardent fan of Big Boss, I refuse to comment on Big Boss because mere char dost andar hai ghar ke andar, which is Rashmi, Siddharth Shukla, Aarti and Paras. So I have worked with all four of them and everybody is a fabulous friend of mine. So, you know, it becomes very controversial if I talk in favor of somebody and if I do not talk for the other persons, fir bahar aane ke baad unko lagta hai, "Achha, tune mere bare mein nahi bola." मुझे सपोर्ट नहीं किया. सो या दैट बिकम्स डिफिकल्ट. एज यू सेड, इट बिकम्स डिफिकल्ट फॉर यू, एज यू सेड कि रश्मि भी आपकी फ्रेंड है, सिद्धार्थ भी आपके फ्रेंड है, और वो दोनों का जो क्लैश अंदर देखने के लिए मिल रहा है, विच इज नॉट गुड फॉर अस. हाउ डू यू फील व्हेन दे, यू नो, व्हेन यू सी देम फाइटिंग? आई थिंक समटाइम्स अ फाइट इज जस्ट अनकॉल्ड फॉर, यू नो. अभी जो बिग बॉस हाउस में इतना जो रोज झगड़ा होता है, इट्स वेरी अनोइंग एंड इट गेट्स ऑन योर नर्व्स, आई फील, एंड इट्स एक्चुअली अनकॉल्ड फॉर. बॉस, अगर तुम्हें कोई पसंद, अगर मैं अंदर होती ना घर के अंदर, टू बी वेरी ऑनेस्ट, अगर मुझे किसी से प्रॉब्लम, फॉर एग्जाम्पल, इवन इफ मी एंड फलक आर फ्रेंड्स एंड इनसाइड द हाउस वी डोंट ट्यून अलॉन्ग, यू नो, हमारी नहीं बन रही है, आई वुड स्टे अवे फ्रॉम हर. मतलब मैं जाके क्यों बात करूँ टू गेन अटेंशन और वट एवर इट इज़. नहीं जम रहा है, नहीं जम रहा है, जस्ट maintain a warm one arm distance. Yeah, nobody's forcing anybody to talk to you. Just you know, this physical violence bhi hua hai, it's very bad. I do not support it. So it's also unacceptable and very, everyone, see, is just ek sawal ki baat bhi thi. I mean, it's just everyone's just talking about that on social media. So which one you talking about? That physical fight, kitni baar fights ho chuki hai, but bahut logon mein ho gayi hai abhi to. Actually, I think nobody is less, yeah. I think everyone is fighting, so you cannot blame one particular contestant. Aap agar ek ko ghar se nikalenge to baki agar wahan pe 15 contestants hai, everybody is raising hands, ab kis kis ko bahar nikalenge? Sorry, koi chappal maar raha hai, koi thappad maar raha hai, that is the was like, oh, pushing to bhi aam baat ho gayi hai, I know. But
बट ऑल्सो पीपल आर ऑल्सो सेइंग कि इस बार सिद्धार्थ शुक्ला की तरफ से शो पूरा बायस्ड है. व्हाट्स योर टेक? एब्सोल्युटली नॉट. यू नो आई एम नॉट सेइंग दिस बिकॉज सिद्धार्थ इज माई फ्रेंड. इट्स जस्ट दैट जब सिद्धार्थ सब लोग सिद्धार्थ के पास जा रहे हैं यार कंटेंट पाने के लिए. क्यों जा रहे हो? आसिम क्यों जाता है सिद्धार्थ के पास? अगर तुम में इतनी पोटेंशियल है, अगर तुम बोलते हो कि आई एम समथिंग, डोंट गो, डोंट टॉक टू हिम. अगर ऐसा ही है, सारे अभी 10 कंटेस्टेंट्स हैं, 9 के 9 बॉयकट कर दो सिद्धार्थ शुक्ला को, फिर दिखेगा कहाँ किसको कौन कंटेंट दे रहा है. नहीं दे रहे वो. आई मीन you know he's playing his own game, so I think he's doing a fabulous job inside the house. Okay, so lastly kya kehna chahenge hamare audiences se? Haan, tum Big Boss ki queen zara batao. Well, आप लोगों को जो ये जानना चाहती है बिग बॉस में इसको भेज दो. नो. सो आप लोग जिनको सपोर्ट करना चाह रहे हैं, जो जिनको आप देखना चाह रहे हैं बिग बॉस में, आप प्लीज उन लोगों को देखें. आई डोंट नो मैं. आई स्वेयर प्लीज मेरे चारों दोस्तों को वोट करना. पारस, आरती, रश्मि, सिद्धार्थ, चारों के लिए प्लीज वोट करना. और चारों टॉप 4 तक तो जाना चाहिए ये चार. थैंक यू सो मच. थैंक यू. किरदार प्ले कर रही है कैरेक्टर. सो जो कैलेंडर है बड़ा डिज्नी सा थीम था एंड मैं प्ले कर रही हूँ जैस्मिन का कैरेक्टर. एंड इट वाज अ लॉट ऑफ फन, लॉट ऑफ एक्साइटमेंट बिकॉज वो कैरेक्टर मैंने कभी ऑब्वियसली प्ले नहीं किया है. सो यस, वेरी एक्साइटिंग. हाउ वाज योर एक्सपीरियंस शूटिंग? इट वाज अमेजिंग एक्चुअली. द टीम वाज सो नाइस. उन्होंने जितना भी मेहनत किया था ऑल पेज ऑफ. आप देख सकते हो जब आप कैलेंडर देखोगे, इट लुक्स अमेजिंग. फिलहाल तो कुछ मैं बोल नहीं सकती हूँ, तो इसलिए आई कांट टॉक अबाउट इट मच. नहीं, वैसे तो अभी कुछ फाइनल हुआ नहीं है, तो आई कांट रियली टॉक. Yeah. So tell us something like, are you interested in working? Like 2020 has started, so are you going to work in, are we going to see you in some singles? In some music events? Videos? Yeah. Vaise I've done one already, but there is one video that's going to come out, I think, next month. So that is there to look forward to. It's with Mika Singh. So I'm very excited about that. Also, abhi ek gana aaya tha, Call Waiting, usko bhi acha response mila. So yes. Tell us about Call Waiting was actually my first song with Zee Music and my friend Manav, जिसके साथ मैंने कैलेंडर भी किया है. उसने अलादीन का किरदार प्ले किया है इसमें. सो वो भी एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था बिकॉज इट वॉज माई फर्स्ट टाइम ऑन अ सेट, ऑन अ म्यूजिक वीडियो, एंड इट वॉज अ लॉट ऑफ फन. राइट, आपने जैस्मिन का किरदार प्ले किया है. करेक्ट. तो जीनी किसको मानती है आप अपनी रियल लाइफ में? जो मेरे विशेस पूरे करता है जीनी. आई थिंक मैं खुद को ही मानूंगी बिकॉज जो भी हार्ड वर्क कर रही हूँ मैं, आई एम डूइंग इट फॉर माई सेल्फ, ताकि मैं अपने ड्रीम्स पूरे कर पाऊँ. सो आई वॉज वेरी एक्साइटेड जब मेरे को पता लगा था कि आई एम डूइंग अमित खन्नाज कैलेंडर. एंड उन्होंने मेरे को कॉन्सेप्ट बताया था कि आई विल बी अलादीन एंड आशना विल बी जैस्मिन. सो आई वॉज वेरी एक्साइटेड फॉर द शूट एंड आई लव द कॉन्सेप्ट जो उन्होंने बताया था कि इट रिवॉल्व्स अराउंड द टॉपिक की अबाउट वुमेन एम्पावरमेंट. कि द लैम्प विल बी इन हर हैंड एंड ये बताएंगे कि पावर जो होती है लैम्प में सब वो लड़की के हाथ में होगी. तो आई लव द कंसेप्ट. आई वॉज वेरी एक्साइटेड फॉर द शूट एंड इट वेंट रियली गुड. सर मानो कह सकते हैं कि 2020 आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है क्योंकि जो है वेरिफिकेशन बैच भी आ गया है, 1 मिलियन भी हो गए हैं और गाने भी सब हिट पे हिट हो रहे हैं. या 2020 का एक्चुअली मैं बहुत ज़्यादा मैं एक्साइटेड था बिकॉज काफ़ी प्लान्स हैं जो लाइंड अप है 2020 के लिए. एंड स्टार्ट ही बहुत अच्छा हुआ है. आई गॉट टू वर्क विद दीपिका मैम, उनके साथ एक दो वीडियोस बनाई, काफ़ी अच्छा इंटरेक्शन हुआ. एंड दो तीन दिन ही हुए थे 2020 को स्टार्ट हुए, तो आई थिंक इट्स द बेस्ट स्टार्ट. एंड आगे भी बहुत कुछ लाइंड अप है एंड आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर एवरीथिंग. सो कैसा इंटरेक्शन था दीपिका के साथ जो छपाक का आप लोगों ने प्रमोशन किया? या इट वाज वायरल हुई थी. या या इट वाज रियली गुड कि मतलब दो तीन दिन मैं उसके हैंगओवर में रहा हूँ कि जो भी उनके साथ इंटरेक्शन हो, जो भी बातें हुई हैं, शी वाज रियली स्वीट, हम्बल, बहुत ज़्यादा चार्मिंग थी. मतलब बहुत ही मज़ा आया उनके साथ वीडियोज़ बनाने में. ऐसा लगा ही नहीं कि उनके साथ पहली बार मिल रहा हूँ मैं. एंड इट वॉज लाइक अ ड्रीम कम ट्रू फॉर मी बिकॉज शी इज़ वन ऑफ माई फेवरेट. सो या एट अ लॉट ऑफ फन. आगे के कुछ प्लान बने उनके साथ, कोई वीडियोज़ बनाने के या फिर डिस्कशन हुआ? उनके साथ और भी मैंने वीडियोज़ बनाई हुई हैं जो वो अपने पहले टिकटॉक पर डालेंगे, उसके बाद हम डालेंगे. तो या अभी तो यही प्लान हुआ है. देखते हैं आगे अगर उनके साथ कुछ और काम करने का मौका मिलता तो. कैलेंडर में आप अलादीन बने हैं. या रियल लाइफ में आपकी जैस्मिन और जेनी कौन है? अगर ऐसा तो कुछ नहीं है, मतलब रियल लाइफ में जैस्मिन अभी तक तो कोई नहीं है, बट
I'm very happy कि मेरे को साथ में मेरे जो काम कर रहे थे वो मेरी best friend ही थी तो I was very comfortable at the shoot and हमने काफ़ी मज़े में fun में shoot किया and जब pictures आई तो it was like really good देखने में बहुत अच्छा लग रहा था कि इतना fun में shoot हुआ पर बहुत ही अच्छा professionally सब हुआ जीनी कौन है जो आपकी हर इच्छा पूरी करता है या फिर That is definitely my parents because शुरू से जो भी मेरे को चाहे उन्होंने मेरे को लेके दिया जो भी मैंने मांगा मेरे को मिला तो मेरे लिए तो जीनी मेरे पेरेंट्स ही हैं तो बहुत सारे टिकटॉक स्टार्स जो है फिल्म की तरफ म्यूजिक वीडियो की तरफ आ रहे हैं ऐसा कुछ लाइन अप है अगर उस बारे में कुछ बताया म्यूजिक वीडियोस तो मैं कभी कर चुका हूँ 3-4 एंड अभी आगे के लिए म्यूजिक वीडियोज तो मैंने थोड़ा होल्ड पे करा हुआ है बट आई एम डेफिनेटली ट्राइंग कि ऑफलाइन में मैं और थोड़ा एक्टिंग में किसी मूवी में या फिर किसी वेब सीरीज में ट्राई करूँ तो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू इट अभी उसके लिए मैं तैयारी कर रहा हूँ अपना पूरा उसके लिए सेट कर रहा हूँ तो 2020 में डेफिनेटली ऑफलाइन में कुछ ना कुछ तो बड़ा होगा ही होप सो थैंक यू I will not give a very long speech or anything of that sort because I just want you all to see our work. I would just like to thank everyone to be a part of our launch. I would like to thank all the talent, the superb talent who has been a part of this calendar. Obviously, it's the calendar of us, that's Victor, Sohail, Priya, Davesh, Anshu, Sahil, Darren, Tanav, Tessie. So I'm talking on their behalf. And thank you, Manisha, for making this happen. Thank you, ABCD, for giving us this venue. And no more talking. I just want you all to see the AV that we're going to be about today. And I really hope that you all like it. And I think after that, we will just launch our calendar. Thank you so much. ये सब साथ में खड़े हो सामने If you all want, you can open your page and सेंटर सर सामने फ्रॉम द काउंटडाउन 10 ओके 10 इट्स ऑल ओपन ऑल ओपन या लेट्स डू द गैलेक्सी प्रिंट फॉर द कैमरा फॉर द ओके लेट्स राइट जस्ट रोटेट ऑन 10 या लेट्स जस्ट ओके लेट्स जस्ट हैव द राइट साइड टू द कैमरा नाउ या I would like everybody, can you show us the gentleman?
Instagram and everything कि हमारा future कैसा होने वाला है. Once upon a time, such a unique yeah. But so this is for Jan, April, okay, April. April. I'm sorry, my nails are very long. May. June. Epic, sir, very nice. मेरे को उधर आना है ना इसलिए बंद आ रहे हो. इधर किधर? उधर उधर किधर? उधर इंटरव्यू के ले रहे हैं. मैंने किया सॉरी एक मिनट का. रेडी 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 सब पीछे. Yeah. Let me get the air. Sorry.